العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عزیز طلباء، گزشتہ مجالس میں عصبہ بنفسہی سے متعلق کل مباحث ثمانیہ 8 بحثوں پر گفتگو ہو چکی ہے. آج کی اس مجلس میں بحث تاسے کے تحت دو اہم سوالات اور ان کے جوابات پر گفتگو کرنی ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ جب بیٹا بلا واسطہ میت کی طرف منسوب ہوتا ہے اور باپ بھی بلا واسطہ میت کی طرف منسوب ہوتا ہے، تو باپ بیٹے کی موجودگی میں عصبہ کیوں نہیں بنتا ہے، بلکہ پوتے کی موجودگی میں بھی باپ عصبہ نہیں بنتا ہے، جبکہ باپ اصل ہے اور بیٹا اور پوتا اس کی فرع ہے، تو فرع کی موجودگی میں اصل جو باپ ہے وہ عصبہ کیوں نہیں بنتا؟ یہ ایک بڑا اشکال ہے. تو اس کا جواب یہ ہے، باب عصبات میں رشتہ بنوت رشتہ ابوت پر مقدم ہے، یعنی عصبات کی دنیا میں بیٹے پوتے پر پوتے کو تقدم حاصل ہے باپ دادا پر دادا پر. اسی وجہ سے بیٹے کی موجودگی میں باپ صاحب فرض تو ہوتا ہے، بیٹے کی موجودگی میں دادا صاحب فرض تو ہوتا ہے، لیکن وہ عصبہ نہیں بن سکتا. اور رشتہ بنوت رشتہ ابوت پر مقدم ہے، اس پر علامہ زیلعی رحمت اللہ علیہ نے دلیل نقلی و عقلی تحریر فرمائے ہیں. دلیل نقلی کے طور پر وہ اس آیت کریمہ کو پیش کرتے ہیں، وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِنْ كَانَ لَهُ وَلَدٌ. والدین یعنی ماں باپ میں سے ہر ایک کو سدس یعنی چھٹا حصہ ملے گا جبکہ مرنے والے نے اولاد چھوڑی ہو، اولاد میں بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے. تو اس آیت کریمہ میں آپ نے دیکھ لیا کہ بیٹے کی موجودگی میں باپ کے حصے کو بیان کر دیا گیا، اور اصحاب الفرائض کی تعریف آپ پڑھ چکے ہیں، وہ حضرات ہیں جن کے حصے کو کتاب اللہ سنت اجماع میں بیان کر دیا گیا، اور عصبات کی تعریف بھی آپ نے پڑھ لی ہے جن کے حصص کتاب اللہ سنت اور اجماع میں بیان نہ کیے گئے ہوں. تو اس آیت کریمہ میں بیٹے کی موجودگی میں باپ کا حصہ تو بیان کیا گیا، لہذا اصحاب الفرائض کی روشنی میں باپ صاحب فرض ہوا، اور بیٹے کا حصہ بیان کرنے سے یہ آیت کریمہ ساکت و خاموش ہے، اس سے سمجھ میں آیا کہ بیٹا عصبہ ہے. تو کتاب اللہ کی اس آیت میں باپ اور بیٹے کے اجتماع میں بیٹے کو تو عصبہ بنا دیا لیکن باپ کو عصبہ نہیں بنایا، اس سے سمجھ میں آیا کہ باب عصوبت میں رشتہ بنوت بیٹا پوتا پر پوتا تا سلسلہ اخیر ان کو حق تقدم حاصل ہے رشتہ ابوت باپ دادا پر دادا پر. دلیل عقلی میں امام زیلعی رحمہ اللہ یہ پیش کرتے ہیں کہ انسان اپنی طبیعت اور فطرت کے اعتبار سے باپ کی بنسبت بیٹوں سے زیادہ قریب ہوتا ہے. جتنا قریب انسان اپنے بیٹوں سے ہوتا ہے اتنا قریب وہ اپنے باپ سے نہیں ہوتا ہے. اسی لیے جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا، الولد مبخلۃ ومجبنۃ، کہ اولاد یہ بزدلی کا بھی سامان ہے اور بخل کا بھی سامان ہے، کہ جب اولاد موجود ہوتی ہے تو انسان بخیلی کرتا ہے، مال بچا کر رکھ لو بچے کے کام آئے گا. اسی طرح میدان جہاد میں نکلنے سے وہ خوف بھی محسوس کرتا ہے کہ اگر میں چلا گیا اور مر گیا تو میرے بعد میرے بچوں کا کیا ہوگا. تو یہ بچے انسان کے بخیلی کا بھی سامان ہے کہ اس کو اپنی ذات پر خرچ بھی کرنے نہیں دیتے، اور یہ بچے انسان کے لیے بزدلی کا بھی سامان ہے
मालूम ये हुआ कि जब इंसान अपनी फितरत और तबीयत के एतबार से अपने बेटों से ज्यादा करीब है, बाप से इतना करीब नहीं है, तो बेटे को मैयत से ज्यादती कुर्ब हासिल है, ना कि बाप को मैयत से ज्यादती कुर्ब हासिल है। और बाबे मीरास के अंदर अकरब को अबाद पर फौकियत हासिल होती है। मालूम यह हुआ कि अकरब अबना बेटे पोते पर पोते हैं और अबाद बाप दादा पर दादा है, इस वजह से बाबे असूबत में रिश्ते बनूवत उबूवत पर मुकदम होगा। यह तो हुआ पहला सवाल और उसका जवाब। दूसरा सवाल यह है कि बेटे को ही असबा क्यों बनाया गया, बेटी को असबा क्यों नहीं बनाया गया? इसलिए कि बेटा भी मैयत की तरफ मंसूब होने में कोई वास्ता नहीं रखता है, बेटी भी मैयत की तरफ मंसूब होने में कोई वास्ता नहीं रखती है, और लफ्ज औलाद में बेटा के साथ बेटी यहां भी दाखिल है। जब बेटा बेटी दोनों लफ्ज वलद में दाखिल है, तो लफ्ज वलद के एक फर्द बेटे को तो आपने आसबा बना दिया, लेकिन बेटी को आपने आसबा नहीं बनाया। तो इसका जवाब यह है कि अगर हम बेटी को आसबा बना देते तो तने तनहा होने की सूरत में यह एहराज जमीए माल की सलाहियत रखने की वजह से पूरा माल ले लेती, और अस्हाबुल फराइज की मौजूदगी में उनसे बचा हुआ माल ले लेती। ला महाला ऐसा हो जाता कि बेटी का हिस्सा बेटे से ज्यादा हो जाता, और यह चीज किताबुल्लाह के उसूल के खिलाफ है, क्योंकि किताबुल्लाह ने एक उसूल बयान कर दिया, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिथ्लु हज़्ज़िल उन्थयैन, के बेटे को डबल मिलेगा और बेटी को सिंगल मिलेगा। अगर आप बेटी को असबा बना देते तो तने तनहा होने की सूरत में कुल्ले माल या असहाबुल फराइज की मौजूदगी में वो मां बकिया माल ले लेती, और बेटे का हिस्सा कम हो जाता और बेटी का हिस्सा ज्यादा हो जाता, जो इस किताबुल्लाह में बयान करदा उसूल के खिलाफ होता। इस वजह से बेटियां असबा नहीं है लेकिन बेटे असबा है। बहस आशिर दसवीं बहस, असबा बिनफ्सिही से मुतालिक फवाइद अरबा, चार अहम फायदे। पहला फायदा, अम्मल असबतु बिनफ्सिही फकुल्लु ज़करिन ला तदखुलु फी निस्बतिही इलल मय्यति उनसा। बहरहाल असबा बिनफ्सिही तो उसकी तारीफ यह है कि वो हर ऐसा मुजक्कर है जिसकी निस्बत मय्यित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना है। पहला फायदा यह है कि मुसन्निफ अलैहि रहमान ने इस इबारत में असबा बिनफ्सिही की जो तारीफ की है उस पर चंद इश्कालात हैं और उनके जवाबात। पहला इश्काल इस पर यह है कि तारीफ में साफ साफ यह कहा गया हर ऐसा मुजक्कर असबा बिनफ्सिही है जिसकी निस्बत मय्यित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना आए। तो इस पर पहला इश्काल यह है कि अख ले अबिन व उम्मिन, आईनी भाई असबा बिनफ्सिही है, और तारीफ में कहा जा रहा है हर ऐसा मुजक्कर है जिसकी निस्बत में इससे जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना आए, तो अख ले अबिन व उम्मिन इस आईनी भाई की निस्बत में इससे जोड़ने में अब बाप का वास्ता भी है, उम मां का वास्ता भी है, तो ये इस जब इसकी निस्बत में इससे जोड़ने में मां मुअन्नस का वास्ता आ गया, तो तारीफ में तो यह कहा जा रहा है कि असबा बिनफ्सिही वो मुजक्कर है जिसकी निस्बत मय्यित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना आए, और आईनी भाई की निस्बत मय्यित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता आ रहा है, तो तारीफ कुछ और की जा रही है और उसके मिज़दाक में किसी और को दाखिल किया जा रहा है। अगर तारीफ में मौजूद कलिमात पर गौर किया जाए तो आईनी भाई को असबा बिनफ्सिही नहीं होना चाहिए, क्योंकि तारीफ में कहा गया कि हर ऐसा मुजक्कर असबा बिनफ्सिही है जो मय्यित से निस्बत जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना आए, और ऐनी भाई ऐसा मुजक्कर है जिसकी निस्बत मय्यित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता आ रहा है, तो इसको असबा बिनफ्सिही नहीं होना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद आप रिश्ते उखुवत में सबसे पहले ऐनी भाई को पेश करते हैं और उसे असबा बिनफ्सिही में शामिल करते हैं। यह पहला इश्काल है। इसका जवाब यह है कि इस्तेहकाक असूबत में बाप की कराबत असल है। यही वजह है कि अख ले अब अल्लाती भाई, बाप शरीक भाई, ये असबा बिनफ्सिही में दाखिल है, लेकिन अख ले उम यानी अखियाफी भाई, मां शरीक भाई, असबा बिनफ्सिही में दाखिल नहीं। और जब इस्तेहकाक असूबत असले इस्तेहकाक में बाप की कराबत असल है, तो मां की कराबत का बाप की कराबत के साथ में मौजूद होना ये असबा बिनफ्सिही के अंदर दाखिल होने में असर अंदाज नहीं होगी, मानेअ नहीं होगी,
लिहाजा आइनी भाई के अंदर बाप की कराबत भी है, वो बाप के जरिए भी मैगीत की तरफ मंसूब हो रहा है, और निस्बत इलल मैगीत में यही बाप असल है। माँ का मौजूद होना यह बाप के तबा में है, लिहाजा माँ का की मौजूदगी यहां आइनी भाई को असबा बिनफसी से खारिज नहीं करेगी, अलबत्ता माँ की मौजूदगी एक वस्फ जायद है। और इस वस्फ जायद का फायदा आइनी भाई को उस वक्त होगा जब आइनी भाई के साथ अल्लाती भाई आ जाए, तो हम आइनी भाई को असबा बिनफसी बनाएंगे और उसको वारिस बनाएंगे और उसकी मौजूदगी में अल्लाती भाई को महरूम कर देंगे, क्योंकि भाई आइनी भाई के अंदर बाप की निस्बत होने के साथ साथ में एक जायद वस्फ माँ की निस्बत भी है, बरखिलाफ अल्लाती भाई बाप शरीक भाई के कि उसमें सिर्फ एक ही वस्फ है और वो सिर्फ बाप की निस्बत है। ये पहला इश्काल हुआ और उसका जवाब आपके सामने दे दिया गया। दूसरा इश्काल मोतरिस की तरफ से ये है कि मुसन्निफ अलैहि रहमान ने असबा बिनफ्सिही की जो तारीफ की है, फकुल्लु ज़करिन ला तदखुलु फी निस्बतिही इलल मैयित उनसा, असबा बिनफ्सिही हर ऐसा मुजक्कर है जिसकी निस्बत मैयित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना आए, ये तारीफ दुखूल गैर से माने नहीं है, यानी इसमें गैर असबात भी दाखिल हो जाएंगे। मालूम यह हुआ यह तारीफ जामे भी नहीं है और माने भी नहीं है। कैसे? मोतरीज ये कहता है कि असबा बिनफ्सिही की तारीफ में तीन किस्म के मुजक्कर दाखिल है। नंबर एक, वो मुजक्कर जो बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब हो, जैसे बाप और बेटा। नंबर दो, वो मुजक्कर जो बाप के जरिए मैयित की तरफ मंसूब हो, जैसे अल्लाती भाई और अल्लाती चचा। नंबर तीन, वो मुजक्कर जो बाप और मां यानी मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के जरिए मैयित की तरफ मंसूब हो, जैसे आइनी भाई और आइनी चचा। तो जब तीन किस्म के मुजक्कर असबा बिनफ्सिही के तारीफ में दाखिल हैं, इसलिए कि असबा बिनफ्सिही की तारीफ की गई हर ऐसा मुजक्कर है जिसकी निस्बत मैयित से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना आए, तो वो मुजक्कर भी असबा बिनफ्सिही में दाखिल हो गया जो बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब हो रहा है, जैसे बाप और बेटा। और वो मुजक्कर भी असबा बिनफ्सिही की तारीफ में दाखिल हो गया जो बवास्ते मुजक्कर मैयित की तरफ मंसूब हो रहा है, जैसे अल्लाती भाई और अल्लाती चचा। और वो मुजक्कर भी असबा बिनफ्सिही की तारीफ में दाखिल हो गया जो बाप और माँ यानी मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के जरिए मैयित की तरफ मंसूब हो रहा है, जैसे आइनी भाई और आइनी चचा। तो सवाल यह पैदा हुआ कि जब बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब होने वाला मुजक्कर भी असबा बिनफ्सिही में दाखिल है, तो ज़ौज यानी शोहर ऐसा मुजक्कर है जो बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब हो रहा है, इसी तरह मौतिक आजाद करने वाला आका यह भी एक ऐसा मुजक्कर है जो बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब हो रहा है। और जब बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब होने वाला मुजक्कर या असबा बिनफ्सिही के तारीफ में दाखिल है, तो जौज को भी असबा बिनफ्सिही में दाखिल करो, मौतिक को भी असबा बिनफ्सिही के अंदर दाखिल करो। तो इस इश्काल का जवाब यह है कि फकुल्लु ज़करिन ला तदखुलु फी निस्बतिही इलल मैयित उनसा, इस इबारत में असबात नसबिया की असबा बिनफ्सिही की तारीफ की गई है, यानी इस इबारत में असबात नसबिया का बयान चल रहा है और हमारी गुफ्तगू भी असबे नसबिया के सिलसिले में चल रही है। और जौज और मौतिक में तो असब नसब का माना है ही नहीं, बल्कि जौज में जौजियत सबब का माना है और मौतिक के अंदर इत्क सबब इत्क का माना है। तो इनके अंदर तो नसब का माना है ही नहीं, और जब इनके अंदर नसब का माना है ही नहीं, तो इनको लेकर असबा बिनफ्सिही पर एतराज करना कि असबा बिनफ्सिही में वो मुजक्कर भी दाखिल है जो बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब हो रहा है, लिहाजा जौज मुजक्कर और मौतिक मुजक्कर को भी दाखिल करो, तो दुखूल के लिए एक इल्लत का होना जरूरी है और वो इल्लत है नसब, और माने नसब इन दोनों में मौजूद नहीं है, मफकूद है। इस वजह से इनके बिला वास्ता मैयित की तरफ मंसूब होने के बावजूद भी ये असबा बिनफ्सिही की तारीख में दाखिल और शामिल नहीं होंगे। फला एतराज अलैही वला इश्काल अलैही। अजीज तलबा, आज की इस मजलिस में हम इन्हीं बहसों पर इत्तेफा करते हैं। इंशाल्लाह आइंदा कल की मजलिस में दूसरे और तीसरे और चौथे फायदे पर इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.